तो दोस्तों ये है स्कॉफिल्ड का 6 इंच बीबी रिवॉल्वर। 2.9 जूल की पावर आती है, मेड इन ताइवान, नो लाइसेंस नीडेड, ऑल ओवर इंडिया। बहुत ही बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी वाला CO2 एयर रिवॉल्वर है। बाय करने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाती है विद इन 7 डेज। कैश ऑन डिलीवरी ऑल्सो अवेलेबल। ऐसे टॉप एक्शन डिज़ाइन में आता है। बंद करके दिखाता हूँ दोस्तों। बंद करके कुछ इस तरह की लुक आती है एंड ये सिंगल एक्शन में बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा स्मूथ ट्रिगर है। एंड फिनिशिंग देखिए इसकी, स्कॉफिल्ड, मेड इन ताइवान। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नो लाइसेंस नीडेड, ऑल ओवर इंडिया। बाय करने के लिए व्हाट्सएप करो या आप हमारी वेबसाइट पे जाओ। थैंक यू दोस्तों, बाय।